मेरठ जिले के थाना कंकरखेड़ा में फाजलपुर रेलवे ट्रैक पर परचून व्यापारी का क्षत विक्षत शव मिलने से सनसनी फैल गई। व्यापारी के परिजनों का आरोप है कि कॉलोनी के ही दो युवकों ने उनके बेटे की लूटपाट के बाद हत्या कर शव ट्रैक पर फेंक दिया ताकि इसे आत्महत्या या एक्सीडेंट का रूप दिया जा सके। गुस्साए परिजनों ने आज एसएसपी ऑफिस का घेराव किया और अधिकारियों से कार्रवाई की मांग की। आज कल मेरे भाई की हत्या कर दी गई और रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया गया। और परसों 29 तारीख को रात को झगड़ा हुआ। 5 जने थे ये, 3 को मैं जानता हूँ, जिनका नाम एक गोलू, कमल, लक्की। इनका मैन लीडर है अनिल मौर्य। और कल दोपहर से मेरा भैया गायब था। फिर शाम के टाइम हमें 4 साढ़े 4 बजे रेल ट्रैक पर मरा हुआ मिला। इसकी सूचना हमें पुलिस वालों ने दी। हमने फ़ोन करा था, फ़ोन पुलिस वालों ने उठाया था वो फ़ोन। और सुबह जब मैं दुकान में कुछ देखने आया तो सुबह अनिल ने और कमल ने धमकी दी कि हमने मारा, तुम्हें जो करना हो कर लो, अगर तुम जो करोगे तो तुम्हें भी मार दिया जाएगा। आज कप्तान से मिले, कप्तान साहब ने क्या सुन दिया? कप्तान साहब ने कहा कि इसकी जांच होएगी, इस पर जांच होएगी, जो भी रिजल्ट आएगा वो आपको सख्त कार्रवाई। हाँ, एक सीसी है, 29 तारीख की है, 29 तारीख की रात की है। उसमें ये मार रहे हैं, 5 जने हैं। वो घर आ रहा है, घर वाली गली में वो आ रहा है। और ये इधर से 2 जने, वो 5 जने आए 2 बाइक पे और उसे मारने पीटने लगे। तो आपका शंका है कि उन लोगों ने? हाँ, क्योंकि उसमें ना उस वीडियो में ये आ रहा है कि ऐसा लग रहा है कि भाई ये मतलब हाथ करके कह रहे हैं कि मार दिया जाएगा। बच्चे का मर्डर हुआ है, क्या आत्महत्या नहीं, क्या पूरा मामला है? देखिए, 30 तारीख को एक बच्चे का शव जो है वो रेलवे लाइन पे मिला हुआ था। प्रथम दृष्टया एक्सीडेंट का मामला पाया गया था जो है, लेकिन आज इनके परिजन आए हुए थे। इन लोगों का कहना है कि 29 तारीख को गांव के ही कुछ लड़के थे जिनसे विवाद हुआ था और उन्हीं के द्वारा इनकी हत्या की गई है। इस संबंध में सीओ दोराला और थाना प्रभारी कंकरखेड़ा को निर्देश दिए गए हैं कि इसकी गहराई से छानबीन करके सत्यता के आधार पर विधिक कार्रवाई सुनिश्चित करें।